दोस्तों, कहा जाता है कि नाम का असर व्यक्ति के स्वभाव से भी होता है। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति के नाम का प्रभाव व्यक्ति के निजी जीवन पर भी पड़ता है। पिछले वीडियो में हमने आपको ए नाम वाले व्यक्ति के स्वभाव के बारे में बताया था। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं बी नाम के व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में। यदि किसी लड़की या लड़के का नाम अंग्रेजी के बी अक्षर से शुरू होता है तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी संवेदनशील होते हैं। उन्हें छोटी छोटी बातें काफ़ी असर करती हैं। हालांकि वो कभी छोटी छोटी बातों से खुश भी हो जाते हैं, इसलिए इन्हें मनाना काफ़ी आसान होता है। बी नाम वाले व्यक्ति गलतियों से सीखते हैं और नई शुरुआत में भरोसा रखते हैं। हालांकि ऐसे लोग काफ़ी रोमांटिक होते हैं। अक्सर इस नाम के लोग प्रेम विवाह करते हैं। इनके लिए बाहरी सौंदर्य काफ़ी मायने रखता है। इनके लिए पैसा भी उतना ही महत्वपूर्ण होता है। ये लेन देन भी बहुत करते हैं। जैसा कि कहा जाता है, सुंदरता बी वालों को लुभाती है, इसलिए ये प्रकृति से स्नेह रखते हैं। ये हरियाली पसंद करते हैं। सामाजिक कार्यों में भी हिस्सा लेने वाले होते हैं। बी नाम वाले व्यक्ति आमतौर पर हिम्मती होते हैं, इसलिए अक्सर इस नाम के लोग सेना या दूसरे जोखिम भरे क्षेत्र में अपना करियर बनाते हैं। इन्हें अपनी मेहनत पर भरोसा होता है और आमतौर पर इस नाम के लोग धनवान भी होते हैं। लेकिन इनके मूडी स्वभाव और बड़बोलेपन के कारण इन्हें घमंडी होने की संज्ञा मिल जाती है। इसलिए इनके दोस्त बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं, लेकिन जो भी होते हैं वो काफ़ी पक्के और गहरे होते हैं। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल मेल बिहार को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।